दुकान पे आया था और दुकान से सामान ले लेता हूँ और ऑटो पे बैठ जाता हूँ और घर के लिए निकल जाता हूँ और घर पे आके ताज़ा ताज़ा सब्ज़ी काट के बना लेता हूँ और उसमें थोड़ा सा सरफ डाल लेता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा धनिया डाल देता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा मिर्ची डाल देता हूँ और अच्छे से बना लेता हूँ। उसके बाद दूध पाउडर डाल लेता हूँ, थोड़ा सा ही काट लेता हूँ और लेकर थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल के उसके बाद हम टेस्ट करते हैं खाना खा के कैसा लगा। डॉगी ब्लॉग अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले प्लीज़ आप लोग।